बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मैं क्लास 8 के बच्चों से मुखातिब हूँ और सब्जेक्ट हमारा जो है वो साइंस। आज हम बात करेंगे एक नए चैप्टर के बारे में जो है दैट इज साउंड। तो साउंड को डिस्कस करने से पहले हमारे जहन में कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे अराइज होते हैं कि उनको हम पहले देखेंगे कि क्या कौन से क्वेश्चन हमारी जो ये यूनिट है साउंड, इसको डिस्कस करने से पहले वो कौन से सवाल आते हैं जो हमारे दिमाग में आते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो हमारे पास है वो क्या आता है हमारे दिमाग में, हाउ डू वी कम टू नो दैट ए पीरियड इज ओवर इन अवर स्कूल। तो हमें कैसे पता चलता है जब एक पीरियड का टाइम खत्म होता है, दूसरा पीरियड शुरू होता है क्लास स्कूल में, तो हमें कैसे पता चलता है कि ये एक पीरियड खत्म हुआ दूसरा पीरियड शुरू हुआ। एक ये सवाल हमारे दिमाग में है। दूसरा जो है दैट इज हाउ डू वी कम टू नो इजीली दैट समवन इज एट आवर डोर व्हेन ही नॉक्स और वी हियर द साउंड ऑफ डोर बेल। तो हमें कैसे पता चलता है कि कोई हमारे दरवाजे पे खड़ा है, वो नॉक कर रहा है या उसने जो डोर बेल है उसको बजाया। तो ये एक क्वेश्चन है जो हमारे दिमाग में आता है। इसी तरह से हमारा एक और क्वेश्चन है, मोस्ट ऑफ द टाइम्स वी कैन मेक आउट दैट समवन इज अप्रोचिंग अस बाय जस्ट हियरिंग द फुटस्टेप्स। अगर हम कभी कभार ऐसा भी होता है कि हमें क्या पता चलता है, किससे पता चलता है, बाय द फुटस्टेप्स ऑफ समबडी दैट ही इज अप्रोचिंग टुवर्ड्स अस। इसी तरह से बचपन में एक मतलब खेलते थे, हम भी खेलते थे, आप भी खेलते होंगे, तो उसे हम कहते हैं हाइड एंड सीक, छुपा छुपी से जिसे हम कहते हैं। इन हाइड एंड सीक ए पर्सन इज ब्लाइंड फोल्डेड एंड हैज टू कैच द रिमेनिंग प्लेयर्स। हाउ इज ब्लाइंड फोल्ड एबल टू गेस व्हिच प्लेयर इज क्लोजेस्ट टू अस, तो क्लोजेस्ट टू हिम। तो इस ब्लाइंड फोल्ड में जो गेम जो है, इसमें कैसे पता चल रहा है इस ब्लाइंड फोल्ड को, जिसपे की आंखों पे पट्टी बांधी जाती है, उसे कैसे पता चलता है कि जो बाकी प्लेयर है इस गेम में उसमें से क्लोजेस्ट मेरे नजदीक कौन है। तो साउंड जो है इन तमाम क्वेश्चनों का जवाब जो है दैट इज रिलेटेड टू दिस साउंड। तो कैसे पता हमें चलता है कि पीरियड हो गया, जब हम घंटी बजाते हैं तो साउंड निकलती है, वो उस साउंड से हमें पता चलता है कि स्कूल का एक पीरियड जो है वो खत्म हुआ दूसरा शुरू हुआ। इसी तरह से अगर हम ये देखेंगे कि दरवाजे पे कौन है या बेल किसने की, वो जब बेल बजाता है या नॉक करता है डोर को तो वहां से एक आवाज निकलती है, तो दैट इज साउंड। इस साउंड से हमें पता चलता है देयर इज समबडी एट आवर डोर। इसी तरह से जब कोई चलता है तो उसके पैरों के चलने की आवाज से हमें पता चलता है दैट समबडी इज अप्रोचिंग टुवर्ड्स अस। इसी तरह से ये जो है ये हाइड एंड सीक गेम, इसमें से ये ब्लाइंड फोल्डेड जो है जिसकी आंखों पे पट्टी होती है, इसे कैसे पता चलता है, बाय द साउंड ऑफ द फुटस्टेप्स दैट हु इज वेरी मच क्लोज टू मी। तो साउंड क्या है, साउंड जो है ये हम बाद में डिस्कस करेंगे, तो इसकी इंपॉर्टेंस हम बताएंगे। तो साउंड जो है इट प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल इन आवर लाइफ। तो क्या रोल हमारे जिंदगी में ये इसका क्या रोल है साउंड का हमारी लाइफ में, तो इट प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल इन आवर लाइफ। तो इसका क्या काम है, इट हेल्प्स अस टू कम्युनिकेट। तो जो ये साउंड है इससे हम क्या करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, एक दूसरे के साथ मिलते हैं, बात होती है हमारी, या किसी को सुनते हैं या किसी को बताते हैं। तो क्या है साउंड, तो साउंड ये एक ऐसा सिस्टम है हमारी बॉडी में जिससे हम कम्युनिकेट करते हैं एक दूसरे के साथ। We have a variety of sounds in our surroundings। तो डिफरेंट किस्म की अलग अलग किस्म की आवाजें, साउंड तो आवाज को कहते हैं। तो मैंने इसकी इंपॉर्टेंस आपको बताई कि इसकी इंपॉर्टेंस ये है साउंड की कि इट हेल्प्स अस टू कम्युनिकेट। हम एक दूसरे के साथ, हम ही नहीं तमाम जो एनिमल्स हैं वो एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करते हैं बाय दिस साउंड। साउंड इज दैट instrument in our we can say sound is that way of life by which we communicate with each other। तो we see we hear different kinds of sounds in our surroundings। तो इसके बारे में हम कल बात करेंगे कि वो कौन सी आवाजें जो हम सुन रहे हैं ये क्या कैसी होती है, क्या होती है। तो साउंड के बारे में कुछ मैंने आपके कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे रखे, इनका जवाब हम ढूंढेंगे। तो साउंड का मैंने आपको बताया कि ये साउंड से हमें क्या होता है, साउंड क्या क्या मतलब है, तो इससे हम क्या करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं। थैंक यू।